Hello guys, it's me Madhusmita here. Today I'm here to teach you engineering management. It's a compulsory subject of AMIE Section B. I hope you all are clear about that. Now we can start the chapter, but before starting the chapter I want to say you something about the engineering management, how you can appear that. Okay, so let us talk about that. Engineering management is a subject where you have to appear approximately 80% are in theoretical and rest of are in numerical, but there is less of chance to get a numerical question from engineering management. So I hope it will be not so much of difficult to clear. You can get an idea about. Okay, so let's go and start for the introduction class. I hope you all are ready for here. So let's start from the introduction class. At first, let us know what is the role of engineering management in this current world. As we know, we are in a growing society. As hum 21st century mein pahunch gaye hain, we are in 21st century and kafi kuch develop kar rahe hain, kafi kuch technology develop kar rahe hain. So wahan par engineering management ki part kya hai? So in single word, agar kafi simple si shabd mein hum samajhne ki koshish kare to engineering management is the soul of industrial world. Agar aaj engineering management nahi hoti to shayad hum yahan par itni growing technology ke paas pahunch nahi paaye hote. To ye kafi important role प्ले करता है. सो लेट अस डिस्कस अबाउट दैट. मॉडर्न इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में चाहे हम टेक्नोलॉजी की बात करें या फिर दुनिया की कोई भी बिजनेस की बात करें, कोई भी बात करें, वहाँ पर इंजीनियरिंग मैनेजमेंट की काफ़ी अच्छी रोल है. तो लेट अस अंडरस्टैंड एंड व्हाई वी आर इंजीनियरिंग मैनेजमेंट कौन कौन से ऑब्जेक्टिव के ऊपर काम करता है, सबसे पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं. एट फर्स्ट द फर्स्ट पॉइंट इज इंजीनियरिंग मैनेजमेंट वर्क ऑन द गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. कोई भी अगर इंस्टीट्यूशन है या फिर ऑर्गेनाइजेशन है, सबसे पहले वो कौन सा गोल अचीव करना चाहता है उसके ऊपर हम काम करते हैं. दूसरा, इट गिव द एफिशिएंसी रिजल्ट, एफिशिएंट रिजल्ट. व्हाट यू मीन बाय एफिशिएंट रिजल्ट? एफिशिएंट रिजल्ट मीन्स द रिजल्ट विच कैन बी डन इन मिनिमम कॉस्ट. आई रिपीट, द रिजल्ट विच कैन बी गिव इन मिनिमम कॉस्ट और एट मिनिमम कॉस्ट. सबसे कम कॉस्ट में जो रिजल्ट हम लोगों को दे सकते हैं उसको हम एफिशिएंट रिजल्ट कहते हैं. तो इस तरीके के कई सारे एस्पेक्ट के ऊपर काम करता है हमारा इंजीनियरिंग मैनेजमेंट. सो मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते हुए हमारे टॉपिक को स्टार्ट करते हैं. लेट अस गो फॉर द मैनेजमेंट. व्हाट इज मैनेजमेंट? इट इज़ द आर्ट ऑफ गेटिंग द थिंग्स डन बाय अदर्स. I'm writing here. If you want, you can note it. Otherwise, we can provide you the note later. It is an art of getting the work done by others in efficient and effective manner. ओके, सो दिस इज़ द डेफिनेशन कि एक आर्ट है जिससे हम दूसरे लोगों से काम कराते हैं, लेकिन काफ़ी सिंपल शब्दों में समझ लेते हैं व्हाट इज़ मैनेजमेंट. आपके घर में आपकी मॉम होते हैं, सो लेट्स टॉक योर टेक योर मॉम एंड आपके घर में काफ़ी सारा काम होता है. तो सुबह मेड एंड देन लॉन्ड्री क्लीनर एंड देन शाम को कुक. तो जो आपकी मॉम होते हैं सबसे काम कराती है, मेड ने काम किया, लॉन्ड्री क्लीनर ने काम किया एंड कुक ने काम किया एंड एट नाइट सी चेक्ड अप ऑन इट कि काम अच्छे से हुआ कि नहीं हुआ. लाइक मेड ने अच्छे से साफ किया कि नहीं किया, अगर नहीं किया देन उसको दोबारा करके लेती है. एंड देन सिमिलरली इन लॉन्ड्री क्लीनर, अगर कपड़े अच्छे से साफ नहीं हुए तो वापस साफ कराते हैं. एंड सिमिलरली कुक, इफ द फूड इज़ नॉट दैट मच डिलीशियस देन यू हैव टू प्रिपेयर इट वंस अगेन. सो दिस इज एग्जैक्टली हाउ हियर द मैनेजमेंट इज ऑल ओवर इन योर होम इटसेल्फ. How the mom is an act like manager, so we can call her as a house manager. Okay, and what she is doing, she is getting the work done by the others. Okay, so this is here the management is. Now we can get forward. Now let us come to our topic, which is engineering management.
So what is engineering management? Engineering management is nothing. It's very simple that applicable of management in engineering world is called engineering management. I repeat, please focus on it. Applicable of management in the field of or in the world of engineering is called engineering management. So what do you mean by engineering management? Is the application of management. जब हम मैनेजमेंट को इंजीनियरिंग लाइन में पुट कर देते हैं देन जो रिजल्ट निकल कर आती है हम उसको कहते हैं इंजीनियरिंग मैनेजमेंट. ओके, सो इंजीनियरिंग मैनेजमेंट कई सारे एस्पेक्ट होते हैं, हम सबके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए हम आगे की टॉपिक में चलते हैं. मैं आपको एट द एंड ऑफ द चैप्टर एक्सप्लेन कर दूंगी कि किस तरीके से आपको लिखना है पॉइंट वाइज एंड क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, सो दैट इट विल बी ईजी फॉर यू टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन. नाउ लेट्स गो. एप्लीकेशन ऑफ मैनेजमेंट, किस तरीके से हम एप्लीकेशन, एक बेसिक पे ओवरव्यू नॉलेज लेते हैं किस तरीके से हम मैनेजमेंट को इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हैं. सो इंजीनियरिंग मतलब क्या होती है? कई सारे ब्रांच होती है, जैसे कि मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल एंड सिविल, एंड हर ब्रांच की अपनी अलग काम होती है. जैसे कि सिविल में हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, मैकेनिकल में हम काफ़ी सारे मशीनरी के ऊपर काम करते हैं, एंड इलेक्ट्रिकल में हम सप्लाई के ऊपर काम करते हैं. ये हर जगह पे जब हम इसको एक प्रॉपर तरीके से करेंगे और वहाँ पर हम एफिशिएंसली एंड इफेक्टिवली उसकी रिजल्ट को लेंगे, तब जाके हम उसको इंजीनियरिंग मैनेजमेंट कहेंगे. तो उससे पहले कि हम जाए, मैं बार बार एक चीज़ रिपीट कर रही हूँ, इफ़ यू कुड नोटिस दैट, एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली. पहले इसको समझ लेते हैं, व्हाट इज़ एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली. मैं बार बार इसको लिख भी रही हूँ एंड आपको बता भी रही हूँ. दीज टू वर्ड, एफिशिएंट एंड इफेक्टिव, दोनों चीज़ों को थोड़े से समझ लेते हैं. एट फर्स्ट इज इफेक्टिव. इफेक्टिव मीन्स द अबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क, द अबिलिटी दैट यू हैव टू परफॉर्म, एंड हाउ गुड यू कैन परफॉर्म ऑन द वर्क इज कॉल्ड इफेक्टिव. एंड वट इज एफिशियंट? एफिशियंट इज डूइंग ए वर्क एट मिनिमम कॉस्ट. इफ यू आर मैनेजिंग बोथ ऑफ द थिंग्स एट ए सिंगल टाइम, देन द रिजल्ट विल बी कॉल्ड ए एफिशियंट एंड इफेक्टिव रिजल्ट. सो अगर ये दोनों चीज़ें हमको अचीव करना है, सो वी हैव टू गो एज पर द मैनेजमेंट प्रोसेस. अगेन, व्हाट इज मैनेजमेंट प्रोसेस? अगर हमको इफेक्टिव एंड एफिशिएंट मैनर में रिजल्ट चाहिए, तो हमको क्या करनी है? मैनेजमेंट प्रोसेस के हिसाब से जाना है. तो नया पॉइंट यहाँ पर आ गया, व्हाट इज मैनेजमेंट प्रोसेस, क्योंकि अभी तक तो हमने सुना नहीं है. सो लेट अस स्टार्ट फ्रॉम मैनेजमेंट प्रोसेस. सो लेट अस डिस्कस अबाउट मैनेजमेंट प्रोसेस. काफ़ी सिंपल से शब्द में समझने की कोशिश करते हैं दैट मैनेजमेंट प्रोसेस. मैनेजमेंट इज एन एक्टिविटी. इफ यू वांट देन यू कैन राइट विथ मी. मैनेजमेंट इज एन एक्टिविटी विच कॉन्सिस्ट ऑफ वेरियस distinct process. So it is an activity which consists of various distinct process, means आपको जितने भी process यहाँ पर follow करने पड़ेंगे that should be proper manner में होना चाहिए. ऐसा नहीं कि आपने पहले कुछ select कर लिया और फिर दूसरे आप अपने मर्जी से कर सकते हो. There is a proper manner. हम discuss करेंगे क्या है ये manner step by step, but फिलहाल के लिए आप समझ लीजिए, जब भी हम किसी management को किसी भी field में एप्लीकेशन करने की या फिर एप्लीकेबल करने की कोशिश करते हैं, एट दैट टाइम आपको ये जो सारे प्रोसेस है वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप काफ़ी परफेक्टली मैनर में काफ़ी प्रॉपर तरीके से अप्लाई करने की ज़रूरत है. सो नाउ द पॉइंट इज, अगर हम ये नहीं किए तो क्या होगा? बहुत सिंपल सी बात है, आप इसकी गोल को अचीव नहीं कर पाओगे, ज़्यादा कुछ नहीं होगा. ठीक है, सो यू कांट अचीव द गोल फॉर एनी फील्ड इफ़ यू आर नॉट गोइंग थ्रू द प्रोसेस. Okay, I hope it is clear now. So let us go to understand the characteristic of management now. What are the characteristic of management? What is management characteristic? अच्छा, मैं पहले तो characteristic क्या होता है वो समझा देती हूँ. कोई बच्चा पैदा होता है तो बचपन में उसके काफ़ी सारे कैरेक्टर पे, जैसे कोई चॉकलेट देकर रोता है और अगर चॉकलेट मिल जाता है तो अगली बार बलून को देकर और जोर से रोता है. सो दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए चाइल्ड, कि कोई चीज़ अगर उसको नहीं मिल रही है देन वो रोना शुरू कर देता है.
Similarly, management have some characteristic that it obey at any cost. किसी भी condition में management कई सारे procedure को कई सारे चीज़ों को obey करता ही है. So, what are those characteristic और ये कौन कौन सी field में काम करता है, हम इसको थोड़ा सा अच्छे से देखते हैं. Management is goal oriented. Now, what is goal oriented? Goal मतलब बचपन में पूछा गया सबसे पहला question, आपकी aim क्या है जब आप बड़े होंगे, तो एक अचीव करने की जो लेबल होते हैं कि हम अपनी लाइफ में क्या अचीव करने की कोशिश करें, वैसे ही कोई भी कंपनी में आप जाओगे काम करोगे तो उनकी एक प्रॉपर अचीवमेंट रहती है. सपोज लेट अस टॉक अबाउट ए आई थिंक प्रोडक्शन कंपनी, जहाँ पर कुछ चीज़ें प्रोडक्ट हो रही है, तो उनकी गोल क्या है. पहली, वो प्रोडक्शन अच्छी क्वालिटी की करेंगे. दूसरी, वो उनकी प्रोडक्शन को लोगों के तक पहुँचा पाएंगे. ओके, सो हियर देयर गोल इज कि किस तरीके से उनकी जो प्रोडक्ट है वो मार्केट में ज़्यादातर लोगों के पास दिखेगा और वो ज़्यादा लोगों को बेच पाएंगे. सो दैट इज़ गोल ओरिएंटेड. हम इस गोल को अचीव कर सकते हैं बाय अप्लाइंग मैनेजमेंट. ओके, सेकेंड इज इट गिव ए एफिशिएंट रिजल्ट. आई थिंक इसको मुझे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम काफ़ी बार इसको डिस्कस कर चुके हैं. एफिशिएंट रिजल्ट, एफिशिएंट रिजल्ट मीन्स कि काफ़ी कम कॉस्ट में, काफ़ी कम टाइप में आप इस टाइम में आप इसको अचीव कर सको. ठीक है, नेक्स्ट इज मैनेजमेंट इज ए सोशल प्रोसेस. मैनेजमेंट इज ए सोशल प्रोसेस. व्हाट इज सोशल प्रोसेस? ओके, सो लेट अस हियर आइडेंटिफाई बिटवीन द डिफरेंस ऑफ साइंस एंड सोशल. साइंस इज ए थिंग विच वर्क ऑन प्रैक्टिकल नॉलेज. कोई चीजें हैं आप उसको प्रैक्टिकली काम कर रहे हो एंड इट विल गिव यू द परफेक्ट रिजल्ट, दैट इज कॉल्ड साइंस. लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं सोशल प्रोसेस की, सोशल प्रोसेस विल नेवर गिव यू, इट विल नेवर एवर गिव यू द प्रॉपर रिजल्ट. रीजन, बिकॉज इट वर्क ऑन द ह्यूमन बिहेवियर, क्योंकि ये ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर वर्क करता है एंड ह्यूमन बिहेवियर कभी भी आपको प्रॉपर रिजल्ट प्रोवाइड नहीं कर सकते. इस चीज़ को ध्यान में रख लीजिएगा. ठीक है, सो दिस इज वाई मैनेजमेंट इज ए सोशल प्रोसेस. नाउ हाउ इट इज वर्क ऑन द बिहेवियर ऑफ ह्यूमन, बिकॉज ऑफ हम कोई भी कंपनी बनाते हैं, कोई भी गोल अचीव करने होते हैं, ऑब्वियसली दैट गोल इज डिपेंड अपन कि लोगों को क्या चाहिए हमसे, हम उनको क्या प्रोवाइड करना चाहते हैं. दिस इज वाई इट इज डिपेंड अपन द ह्यूमन बिहेवियर. सो इट इज कॉल्ड मैनेजमेंट इज ए सोशल प्रोसेस. नाउ मैनेजमेंट इज डायनेमिक. Management is dynamic means, what is meant by dynamic? Dynamic means something that can be adapt with the situation and the environment. Now what is the meaning of adaptation? Okay, so adaptation means किसी भी environment में, किसी भी atmosphere में अपने आप को satisfy या फिर survive करने की ability provide करना. Suppose आप किसी और country में जाते हो और वहाँ पर different लोगों के बीच में अपने आप को adapt कराते हो. Adapt means आप किसी डिफरेंट एनवायरमेंट एंड डिफरेंट एटमोसफियर में अपने आप को किस तरीके से ढाल लेते हो. तो यहाँ पर मैनेजमेंट के बारे में हम क्यों बात कर रहे हैं, बिकॉज ऑफ सपोज एक मैनेजर है, वो एक कंपनी में जॉब करता है तो ऑब्वियसली उसके कुछ डिफरेंट टर्म्स एंड कंडीशन रहते हैं. लेकिन जब वो जॉब चेंज करता है तो उसकी जो एनवायरमेंट है वो बदल जाती है. वहाँ पर भी वह अपने आप को काफ़ी अच्छे से ढाल लेता है. ही कैन सर्वाइव, ही कैन ऑल्सो गिव गुड रिजल्ट टू द कंपनी. This is why management is dynamic. Dynamic means, मैं यहाँ पर mention कर दे रही हूँ, can adapt to any kind of atmosphere. किसी भी change of atmosphere के साथ ये क्या कर सकता है, अपने आप को ढाल लेता है. This is called management is dynamic. What next? Management provide a lot of scope in today's world. We called it scope of management. What is scope of management? I think आप सुने होंगे, आप अपने friend को call करते हो and तुम क्या कर रहे हो, I'm a manager of a IT company. So आज की दुनिया में I think management काफ़ी ज़्यादा scope दे रही है, काफ़ी ज़्यादा job भी दे रहे हैं, ये काफ़ी सारे लोगों को togetherly लेके काम करने की ability रखता है. वेरियस फील्ड में इसकी इफेक्टिवनेस आपको दिखेगी, एस्पेशली आई रिपीट एस्पेशली ऑन द फील्ड ऑफ बिजनेस. बिजनेस की फील्ड में इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस है. ओके, सो प्लीज़ नोट डाउन इट.
That's all about the characteristic of management. So here you go. And I think yahan par hum apna lecture 1 complete kar rahe hain, but before leaving the class I want to say you something. ऐसे मैनेजमेंट जो होता है काफ़ी फील्ड में होता है, ठीक है, आपकी एम बी एफ की फील्ड में, डिफरेंट फील्ड में, बट इन दिस सेशन वी विल डिस्कस ओनली अबाउट ए एम आई. ओके, वहाँ पर जो भी सिलेबस है हम उसको विविडली चेक करेंगे, हर एक डिटेल्स को आपके तक पहुँचाएंगे, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. ओके, सो बी अश्योर ऑन यू ऑन अस. एंड वन मोर थिंग इज, हम जान लेते हैं कि अगले क्लास में हम क्या पढ़ेंगे. द नेक्स्ट क्लास विल बी द फंक्शन ऑफ मैनेजर, हाउ अ मैनेजर ऑफ अ कंपनी फंक्शन, उसके बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे. इसके अलावा जो सिलेबस हम कवर करेंगे वो है मैनेजर, प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट, अप्रोचेस ऑफ मैनेजमेंट, बिहेवियर ऑफ मैनेजमेंट, वेरियस एस्पेक्ट के ऊपर हम अच्छे से बात करेंगे. एंड सेक्शन बी में हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट, क्वालिटी मैनेजमेंट एंड किस तरीके से द इकोनॉमिकल ग्रोथ, जो हमारी कंट्री का इकोनॉमिकल ग्रोथ है वो किस तरीके से मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, इसके ऊपर भी हम ब्रीफली बात करेंगे. आई होप कि आज का सेशन आपको पसंद आया हो, और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड प्लीज़ गिव ए स्वीट कमेंट फॉर मी.